नवजात शिशु के जो हेयरिंग टेस्ट है वो फर्स्ट मंथ में ही करा लेना चाहिए। 1000 बच्चे जब जन्म लेते हैं उसमें से एक आध बच्चा ऐसा होता है जिसकी हेयरिंग की कोई ना कोई प्रॉब्लम आती है। अगर हमने इन बच्चों के टेस्ट करा लिए, अगर हमने टाइम से उनको कॉक्लियर इम्प्लांट कर दिया तो हमारे बच्चे हेयरिंग डिफिशिएंसी से बच जाएंगे। नहीं तो ये बच्चे फिर ना बोल पाएंगे ना सुन पाएंगे और फिर ये पूरे परिवार के लिए एक मुसीबत बन जाती है। अगर हेयरिंग इम्प्लांट पहले ही लग जाए तो बच्चा बोल भी पाता है और सुन भी पाता है। धन्यवाद।